कूड़ा। चिड़ी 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 चिड़ी, कूड़ा गाड़ी आ गई, कूड़ा गाड़ी आ गई। चलो उतरते हैं और काम शुरू करते हैं। ये कूड़े का डब्बा तो बहुत भरा है, चलो उठा के लगाता हूँ गाड़ी में और ये ऑटोमेटिकली ऊपर चला जाएगा। ये ऊपर चला गया और कूड़ा अंदर। ये वापस उतारता हूँ और अपनी जगह रख देता हूँ। ये वापस अपनी जगह पे रख रहा हूँ मैं। हे, काम हो गया क्या? हाँ हाँ, काम हो गया। चलो गाड़ी स्टार्ट करो, चलते हैं। ओह नो, ये क्या? ये तो रास्ता बंद है। ओह, मैं उतर के देखता हूँ क्या हो गया है। ओह नो, यहाँ से तो गाड़ी जा ही नहीं सकती। ये तो हम बहुत प्रॉब्लम में आ गए। फिर भी कोशिश करते हैं। लेट्स ट्राई। और पढ़ लो, और पढ़ लो। हो गया। ये तो फंस गया, गाड़ी इधर उधर झूल रही है। ओह नो, ओह नो, अब तो लगता है किसी हेल्प की जरूरत पड़ेगी। हेल्प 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 हेल्प। ओह, मैं आ रहा हूँ, मैं आ रहा हूँ, मैं आ रहा हूँ। आई एम कमिंग। ये लो, मैं आ भी गया। ओह, क्या हो रहा है? ओह, हमारी मदद करो ट्रक बाहर निकालने में। ओह, चलो चलते हैं। लो, मैं यहाँ से शुरुआत करता हूँ। यहाँ मैंने फिक्स कर दिया और यहाँ भी फिक्स कर दिया। चलो खींचते हैं। ओह हाँ, लगता है अब निकल जाएगा। लेट्स ट्राई। ओह नो, कोई और मदद बुलाओ। हेलो हेलो, समथिंग रॉन्ग हियर। हमें आपकी जरूरत है। ओके, मैं जल्दी आता हूँ। ये लो, मैं आ गया। ओह लो, मैं आ गया। वेलकम। हमें बहुत ज्यादा मदद की जरूरत है, जल्दी करो। ओके, मैं कुछ करता हूँ। ये लो, मैं अपना ट्रैक्टर भी पीछे लगा के जोड़ देता हूँ और फिर दोनों मिलकर इसे खींच लेंगे। ये दोनों गाड़ियां जुड़ गई। लेट्स स्टार्ट। चलो। हिल रहा है। हुर्रे हुर्रे हुर्रे, काम हो गया, काम हो गया। हुर्रे। ओह, थैंक यू वेरी मच। सब सही वक्त पे मदद के लिए आ गए। नो प्रॉब्लम, ये तो मेरी जिम्मेदारी थी। चलो हम भी चलते हैं आगे। ओके, सी यू, बाय बाय। ओह, ये ब्लॉकेज तो यहाँ पे सही नहीं है, इसे हटाना होगा। चलो मैं फोन करता हूँ। हेलो हेलो हेलो, क्राइम सर्विस, रोड क्राइम सर्विस, हमें आपकी जरूरत है, जल्दी आ जाओ और इसे हटा दो यहाँ से आकर के। उठा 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 उठा, यहाँ से उठा के पीछे वाले ट्रक में डालते हैं और पीछे वाले ट्रक में डाल के इसको ले जाएंगे और फिर दूसरा लगा देंगे यहाँ से। ये रख दो, रख दिया भाई, रख दिया रख दिया रख दिया। चलो चलो चलो, हो गया। इनफ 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 इनफ, जल्दी हटाओ। और अब दूसरा वाला लगाते हैं। ये रहा दूसरा वाला। ये बिल्कुल ठीक है, इसका आकार बिल्कुल ठीक है, यहाँ से गाड़ी आराम से जा सकती है। रख दो यहाँ पे। ये ठीक है जी, बिल्कुल ठीक है। ओके ओके ओके, ठीक है, हम चलते हैं। ओके। ओह, लेट्स गो होम। चलो घर चलते हैं। ओह, मैं भी निकलता हूँ। डन हो गया मेरा काम भी। ओह वाह, बहुत आसानी से निकल गया। थैंक यू सो मच बच्चों। सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। बाय बाय।